ये टूटी हुई इंजन कनेक्टिंग रोड देखकर आपको लग रहा होगा कि ये डैमेज है, लेकिन असल में कंपनी इन्हें जानबूझकर तोड़ती है। ऐसा इसलिए क्योंकि अपनी ही रोड तोड़ने से दो फायदे होते हैं। पहला तो कनेक्टिंग रोड को क्रैंकशाफ्ट में डालने के लिए बीच में से काटना पड़ता है, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा प्रिसीजन चाहिए जिससे खर्चा बढ़ जाता है। दूसरा, स्मूथ सरफेस की वजह से फ्रिक्शन भी कम रहता है, इसलिए इंजन की कनेक्टिंग रोड को हाइड्रोलिक प्रेस की मदद से तोड़ देते हैं, जिसे फ्रैक्चर स्पिल्टिंग कहते हैं। दूसरा, सरफेस एरिया ज्यादा होने की वजह से फ्रिक्शन भी बढ़ जाता है।